खांसी और छींक से बीमारियां फैलती हैं, लेकिन उन्हें रोकना भी ठीक नहीं। इसका अंदाजा ब्रिटिश मेडिकल जर्नल में शाया होने वाली तहकीक में हुआ, जिसमें बताया गया है कि बरतानिया से ताल्लुक रखने वाले एक 34 साल शख्स ने नाक और मुंह बंद करके छींक रोकने की कोशिश की तो उसका हलक फट गया। तहकीक में बताया गया है कि छींक को नाक या मुंह बंद करके रोकना सख्त खतरनाक साबित हो सकता है। लंदन के यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल लिवशाम के कंसल्टेंट ने टाइम्स मैगजीन को बताया कि जब आप छींकते हैं तो हवा 150 मील फी घंटा की रफ्तार से बाहर निकलती है। अगर आप ये दबाव सीने में ही रखेंगे तो ये बहुत नुकसानदेह हो सकता है।